आपका स्वागत है मनस्वी की मैजिकल वर्ल्ड में। आज आप क्या कर रहे हैं? चलो मैं आपको अपनी पजल की दुनिया में ले चलती हूँ। ये रही मेरे पजल। आज हम बनाने वाले हैं एक गन। चलो बनाते हैं। करती रहती है। आपके पास कभी गन है? मुझे कमेंट कर कर बताइए आपके पास गन है क्या नहीं। आप उसके संग खेलते हैं? मुझे गन बहुत पसंद है। और यहाँ पर ये लगा दो, फिर ये लगाना है ऐसे करके। ये लग गया। और यहाँ पर ये फिर ये लगाइए। फिर उसके बाद यहाँ ये, और फिर हम नीचे का बनाते हैं कुछ। फिर यहाँ पर ये, फिर यहाँ पर ये, फिर दूसरी बार हम ना इसको इससे भरेंगे। यहाँ पर 1 लगाया, और यहाँ 2, और यहाँ 3, यहाँ 4, यहाँ 5, यहाँ 6, और यहाँ 7, और यहाँ 8, और यहाँ 8 के बाद 9। फिर ना हम ना ये बड़ा सा लगा देते हैं। यहाँ लग गया। और ये रही हमारी गन। आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और मनस्वी को अपना बहुत ज़्यादा प्यार दीजिए। हम मिलते हैं दूसरी वीडियो में। बाय बाय।